हेलो दोस्तों, वेलकम टू गैजेट्स एंड मोर। आज मेरे साथ है वीवो V9 यूथ। ये वीवो V9 का एक सस्ता वेरिएंट है जिसका अनबॉक्सिंग करेंगे। तो हम देख सकते हैं बॉक्स खोलते ही सबसे पहले इसमें वीवो ब्रांडिंग का एक पैकेट मिलता है और उसके अंदर से ये है सिम एजेक्टर टूल। उसके साथ है यूज़र मैनुअल और काफ़ी अच्छी तरह से पैकिंग किया हुआ है सब। उसके साथ हमें मिलता है एक TPU केस। ये है प्लास्टिक रबरडाइज केस और इट्स अ नाइस टच बाय वीवो। अच्छी बात है वो केस प्रोवाइड कर रहे हैं। बारकोड IMEI बारकोड स्टिकर्स मिले हैं, आई डोंट नो व्हाई। हम देखते हैं उसके आगे है अंदर ये फ़ोन है, अच्छी तरह से प्लास्टिक में रैप किया हुआ है। इसे हम साइड में रखेंगे और हम देखते हैं तो इसमें है USB 2.0 माइक्रो USB। इसका है अडेप्टर। ये फास्ट चार्जिंग नहीं देता है बट इट्स अ बेसिक अडेप्टर। सैमसंग जैसा दिखता है, पुराने नोट में आता था ऐसा। और ये है ईयरपॉड्स, ओह सॉरी, ये है ईयरफोन्स। ओके, और ये बॉक्स में कुछ नहीं, सब वापस रख देता हूँ मैं एक बार अंदर। अम, और हम फ़ोन को लेते हैं अभी हाथ में। अच्छी तरह से इसे रैप किया है, हम इसे खोलेंगे और ये देखिए चमचमाता हुआ फ़ोन। नए फ़ोन की खुशबू निराली होती है और इसमें गोल्डन हाईलाइट जो दिया हुआ है वो बेहतरीन लगता है। मैं बता दूं आपको, ये ग्लास बॉडी नहीं है, ये है पॉलीकार्बोनेट और इस पे फिंगरप्रिंट तो आएंगे ही आएंगे। तो इसे कवर के साथ ही यूज़ कीजिएगा। चलो इसे शुरू करते हैं। ये फ़ोन बहुत ही बढ़िया है। मुझे 4 दिन हुए यूज़ करके ये फ़ोन को, और ये मुझे तकरीबन 18,999 रुपये में अमेज़ॉन पे मिला। एक्सचेंज ऑफ़र चल रहा था। रेडमी नोट 4 मेरा पुराना था, वो मैंने एक्सचेंज कर दिया इसके सामने तकरीबन 6,000 रुपये में। और ICICI का 10% डिस्काउंट कुछ चल रहा था, तो तकरीबन 1,400 रुपये उसमें मुझे 10% डिस्काउंट मिल गया। तो कुल मिला के 11,700 रुपये में मुझे ये फ़ोन मिल गया। और बेहतरीन डील, जैसे बेहतरीन चौका वैसे ही बेहतरीन डील। आप देखेंगे 19:9 स्क्रीन है विद अ नॉच, जो आजकल मार्केट में बहुत ज़्यादा चलता है। हम इसे सिलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट। ओके, नेक्स्ट, टर्म्स एंड कंडीशन ओके। वाईफाई कनेक्ट कर देंगे ज़रा। तो हम देखते हैं अब ये कनेक्ट हो रहा है कि नहीं, लेट्स सी। या तो मैंने पासवर्ड गलत डाल दिया है या तो कुछ गड़बड़ है, देखना पड़ेगा मुझे क्योंकि ये कनेक्ट नहीं हो रहा। दोबारा ट्राई करेंगे। अच्छा, स्किप करते हैं फ़िलहाल। ठीक है, टर्म्स एंड कंडीशंस ओके कर देंगे। अरे बाप रे, ये तो मैनुअल डेट सेटिंग मांग रहा है, तो इससे अच्छा बेहतर इंटरनेट कनेक्ट ही कर देते हैं। देखना पड़ेगा मुझे। और एक बार ट्राई कर देते हैं। अच्छा, तो मैंने थोड़ा रिसर्च किया और मुझे पता चला कि इसका जो कीबोर्ड है, जब ये बूट करते हैं पहली बार, तो इसमें जो कैप्स लॉक का बटन है वो ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ नहीं होता है पहले लेटर के बाद, इसलिए पूरा पासवर्ड मेरा कैप्स लॉक में पकड़ रहा था, जिसकी वजह से लॉगिन नहीं हो रहा था। तो एवरीथिंग इज़ फाइन। अब हम लॉगिन हो चुके हैं वाईफाई में और मैंने फुल बूट कर लिया है। आप देख सकते हैं इसका स्क्रीन जो है वो 19:9 है, बेहतरीन डिस्प्ले है। मतलब ये रेंज में आपको ऐसा डिस्प्ले आई डाउट कोई फ़ोन में देखने मिलेगा, क्योंकि सच में बहुत ही कमाल का डिस्प्ले है। कलर एक्यूरेसी भी बहुत अच्छी है और उसका बॉडी भी बहुत ही बेहतरीन है। मतलब डिज़ाइन वाइज दिस फ़ोन इज़ अमेजिंग। तो इसके बारे में और वीडियोस बनाऊंगा मैं, तब तक देखते रहिए गैजेट्स एंड मोर, और फिर मिलेंगे। अलविदा, थैंक यू।